अगर आप धनबाद या रांची से हो, अगर आपको चाहिए फुल्ली गेमिंग सेटअप, तो आज हम लेके आए सबसे सस्ता रेट में, चीप एंड बेस्ट रेट लेके आए हैं। 29,500 में लेके आए, जो कि आपको उसमें रहेगा Ryzen 5 का 5600, 16 GB का रैम रहेगा, 512 GB का SSD रहेगा M.2, 4 GB 730 जेब्रोनिक का ग्राफिक कार्ड के साथ, और रहेगा आपका गेमिंग कैबिनेट, पूरा फुल्ली गेमिंग कैबिनेट 30,500 में लेके आए हैं। उसके साथ हमको आज आपको गिफ्ट देने वाले हैं कीबोर्ड माउस, फुल गेमिंग दे रहे हैं, कीबोर्ड माउस दे रहे हैं, माउस पैड दे रहे हैं। लोकेशन का बात करते तो रांची में हम लोग का शॉप है परिवार हाइट सरजना चौक, और एक हम लोग का शॉप है आपका रुस्पा टावर 3rd फ्लोर। अगर आप धनबाद से गाइस तो आप धनबाद में बैंक मोड़ उर्मिला टावर में आ सकते हैं। अगर सरायढेला में है, गोविंदपुर अगर निरसा से आ रहे हैं तो आपका वहाँ पर मेरा शॉप है सरायढेला हरिकृष्ण टावर के ऑपोजिट में।